बड़ी क्या कहता है नखरी बेटेगी खाणो माणो जान यार वो नखरी भूख देगी क्या कहता नखरो खाड़ दिया के बस सब जब की बाजी साकलो और कुछ ना आए तो ऐसा गोरण या चली लंकी या पूनम दीदी या मैं मां जी की बैठ कुछ काली बैठ ए शिवानी गोरण से आई के ए बाड़ी तो मुंह साकले गोड़ थोड़ा सा रहियो को मैं दारे आया गोड़ ले का दिन कच्चू रहियो अब थोड़ा च नहीं पूरो में गोड़ी बस कन्नी खाने से तो का साल है तो मैं 5 साल तब तू मेरे बाबा क्या गोरण बैठ गए तो है सवास में किसान